अब जो रिएक्शन होने जा रही है वो एसिड और किसके साथ में? बहुत बढ़िया, कौन चिल्लाया बेस? गलत जवाब। आज जो हम ऐसे अब जो रिएक्शन हम लोग करने जा रहे हैं वो है हमारी एसिड और मेटल, मेटल और एसिड की रिएक्शन होगी, जिसके अंदर आपको पता है क्या निकलेगा? भप क्या भप निकलेगा। क्या निकलेगा? हाइड्रोजन गैस और सॉल्ट का फॉर्मेशन होगा। तो वही रिएक्शन आगे करते हैं। चलो, तो ये दो दीदी है हमारी, ठीक है, और चालू करते हैं रिएक्शन को। रिएक्शन खतरनाक है। तो हमने दीदी को क्या काम किया? एसिड दे दिया। एक दीदी आएंगी, ये कॉपर की, मतलब सॉरी कॉपर कह रहा हूँ कि एल्यूमिनियम है, एल्यूमिनियम ले लो। और बेटा रुक जाओ अभी 1 मिनट। आपको करना क्या है, ठीक है, ये वाली टेस्ट ट्यूब से जैसे इसके अंदर डालेंगे रिएक्शन हो जाएगी। ज्यादा सा ले लीजिएगा, ठीक है, पूरा इसके अंदर नीचे तक पहुंचना चाहिए वो, चाहे 2 बार में डाल दीजिएगा। और इससे इसको कवर कर लेना फिर, ठीक है, पहले हाँ बिल्कुल पूरा कंप्लीटली कवर होना चाहिए जैसे करके दिखाया था पहले, ठीक है, हाँ इस तरीके से, ठीक है। अगर नहीं हो पाए तो मैं इसको नीचे कर देता हूँ वैसे टेस्ट होल्डर को। अब देखो, हाँ, अब इसको डाल के इसको ऐसे कवर करना है आपको, ठीक, आराम से डालो इसको। अब इसको कवर कर लो, देखो रिएक्शन होना स्टार्ट हो जाएगा। बेटा थोड़ा सा ऊपर कीजिए। रिएक्शन होना आपका थोड़ी देर में स्टार्ट हो जाएगा, ठीक है ना। और जैसे ही रिएक्शन स्टार्ट होगी, यहाँ से आपकी कौन सी गैस निकलेगी? हाइड्रोजन। और हाइड्रोजन गैस आपकी किस में कलेक्ट हो जाएगी? इस वाली टेस्ट ट्यूब में। और जैसे ही इस वाली टेस्ट ट्यूब में कवर होगी, हम एक बारी पॉप साउंड सुन के देखेंगे। वैसे पॉप साउंड आएगा कब? जब इसको सोप वाटर से आपका क्या किया जाएगा? पास करके, और जब किया जाता है, ठीक है ना। देखो रिएक्शन आपकी होनी स्टार्ट हो गई है। तो इसमें HCl एसिड है, तो क्या बनेगा आपका? AlCl3 और हाइड्रोजन गैस यहाँ पे इवॉल्व होगी, ठीक है। इसको बेटा हल्का सा शेक कर लो, बस। देखो रिएक्शन होना स्टार्ट हो गया है और ये आपका गर्म होना शुरू हो जाएगा धीरे धीरे, ठीक है। गैस आपको निकलती हुई यहाँ पे दिखाई देगी, जो टेस्ट ट्यूब के पास में है, दिख रही है। वेपर्स आपको यहाँ पे हल्के हल्के से गैस के दिखाई देंगे। देखो अब काफी फास्ट रिएक्शन होना स्टार्ट हो गई है। तो कलेक्ट करो सही से, निकल रहा है गैस, बाहर निकल रहा है बच्चा। हटाओ बेटा, हटाओ हटाओ, इसको ऐसे पकड़ो। तो ये हाइड्रोजन गैस का साइन था। अभी देखो काफी फास्ट रिएक्शन हो रही है और पूरी एक्सोथर्मिक रिएक्शन है, पूरी एक्सोथर्मिक रिएक्शन है। टेस्ट ट्यूब काफी गर्म हो जाती है इसके, ठीक है ना। आप दोनों जा सकते हो बेटा।